हेलो एवरीवन, डीआरएक्स हेल्थ एंड ब्यूटी फैमिली में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे कफ सिरप के बारे में बात करेंगे जो आपकी खांसी को सही करता है और आपके कफ यानी बलगम को भी बाहर निकालता है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे जीट कफ फार्मूला सिरप के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जीट कफ सिरप के प्राइस के बारे में बात करेंगे, इसको कौन सी कंपनी बनाती है इसके बारे में जानेंगे। साथ ही साथ जानेंगे कि इस सिरप का प्रयोग किस तरह की खांसी के लिए किया जाता है, इसके क्या लाभ हैं, इसका इस्तेमाल कैसे करें एवं इसके इस्तेमाल से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसके बारे में दोस्तों हम लोग कंप्लीट में जानेंगे। दोस्तों, इससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, जीट कफ सिरप एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसके कैप के ऊपर भी एलेम्बिक लिखा हुआ है। 100 ml जीट कफ सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर 111 रुपए में मिल जाता है। दोस्तों, आइए अब हम जीट कफ फार्मूला सिरप के कंपोजिशन के बारे में जानते हैं। दोस्तों, यह सिरप 3 दवाओं के कंपोजिशन से मिलकर बना हुआ है। दोस्तों, इसमें डिफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg, अमोनियम क्लोराइड 100 mg एवं सोडियम सिट्रेट 60 mg इच 5 ml कंटेंट में मौजूद है। डिफेनहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक दवा है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंखों से पानी बहना और छींक आने की स्थिति में आराम पहुंचाता है। दोस्तों, अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और बलगम को वायु मार्ग से हटाने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलिटिक एजेंट है जो बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकलना आसान हो जाता है। दोस्तों, जीट कफ सिरप का उपयोग खांसी के इलाज के लिए करते हैं। इसका उपयोग अपने डॉक्टर के द्वारा बताई गई डोज एवं अवधि में लें। दोस्तों, इस सिरप का उपयोग करने से पहले इसके निर्देशों के लिए लेवल की जांच अवश्य कर लें। दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं कि जीट कफ सिरप का उपयोग से आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। साधारणतया इसके साइड इफेक्ट में आपको पेट दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकता है या आपको नींद आ सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी ना चलाएं या कुछ ऐसा भी ना करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस सिरप को लेने के बाद शराब का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे चक्कर आने की और भी पॉसिबिलिटीज हो जाती हैं। दोस्तों, आशा करते हैं कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।